एक किलो आठशे नव्वद ग्रॅम अंमली पदार्थ विक्रीसाठी आणलेल्या आरोपी अनिल कुमार प्रजापती याला रचून पोलिसांनी अटक केला आहे पोलीस पथकाने याच गुन्ह्यामध्ये उत्तर प्रदेश प्रयागराज येथून अर्जुन कुमार प्रजापती तर नवी मुंबईतून श्यामबाबू सरोज अशा तिघांना बेड्या ठोकण्यामध्ये यश मिळवलेलं आहे ठाणे गुन्हे शाखा अंमली पदार्थ विरोधी पथकाने मिळालेल्या माहितीची खातरजवा करत पोलीस पथकाने अनिल कुमार श्रीमुखलाल प्रजापती याला भिवंडी येथून तसेच याची अंगजडती घेतली असता सतरा लाख वीस हजार रुपयांचा एक किलो सातशे वीस ग्रॅम अंमली पदार्थ जप्त केला आहे त्याच्या विरोधात पोलीस ठाण्यामध्ये अंमली पदार्थ विरोधी कायद्यानुसार गुन्हा देखील दाखल करण्यात आलाय पथकाने ही कारवाई केली आहे पोलीस पथकाने अटक आरोपी अंमली पदार्थ विक्री करणारा अर्जुन कुमार प्रजापती राज्य उत्तर प्रदेश याच्या नावचा उलगडा झाला पोलीस पथकाने प्रयागराज जिल्हा येत पोहोचून अर्जुन कुमार याला उत्तर प्रदेशामधून अटक केली आहे तर चौकशीमध्ये त्याने आज हा अंमली पदार्थ श्यामबाबू सरोज नवी मुंबई परिसरात रिक्षा चालवण्याचा व्यवसाय करणारे आहेत तर ते देखील मूळचे रहिवासी असून नवी मुंबई परिसरातून हद्दीमध्ये शांतीनगर पोलीस ठाण्यामध्ये झालेल्या डी पी एस गुन्ह्यात अटक केलेल्या के एका आरोपीच्या चौकशीतून पोलीस पथकाने अठरा लाख नव्वद हजारांचा अंमली पदार्थ चरस हस्तगत करीत तीन आरोपींना बेड्या ठोकल्या आहेत Uh, चौदह तारीख को uh, एंटी एक्सट्रशन सिल क्राइम ब्रांच थाने को एक इंफॉर्मेशन थी कि भिवंडी थाना में शांति नगर पुलिस स्टेशन के हड्डी में एक जगह एक आरोपी uh, चरस बेचने के लिए आ रहा है उसके हिसाब से एंटी एक्सट्रेशन से सीनियर पे मालोजी जी शिंदे साहब यह क्राइम वनिन्दा पाटिल मैम और ए पी आई गोरे ए पी आई और इनकी पूरी टीम ने वहाँ पे ट्रैप आयोजित किया उसमें एक आरोपी पकड़ा गया अनिल कुमार श्रीमुखलाल प्रजापति जो रहने वाला प्रयागराज का है उत्तर प्रदेश का वो उसके पास से एक किलो सात सौ बीस ग्राम का चरस हमने हस्तगत किया और उसकी लगभग सत्रह लाख कीमत थी जब हरेस्ट किया जब इंप्रोगेशन किया गया तो सामने ये जो उसका इंफॉर्मेशन था कि अर्जुन कुमार जो जोखूलाल प्रजापति है जो उत्तर प्रदेश का रहने वाला है उसने ये सप्लाई किया था तुरंत एंटी एक्सपोर्ट सेल ने टीम उत्तर प्रदेश में भेजी उसमें उसको अरेस्ट किया गया और उस उसके बाद में ऐसा पता चला कि उसके पहले उसने एक रेणु नेहरू का रहने वाला है श्याम बाबू सरोज उसको भी चरस बेचा है तो उसको भी नेहरू से अरेस्ट किया गया ऐसे कुल मिला के एक किलो आठ सौ नब्बे ग्राम का चरस यहाँ पे बरामद किया गया जिसकी कीमत लगभग तो लग अठारह लाख नब्बे हज़ार है और एक बहुत ही अच्छी का कामगिरी यहाँ पे एन टी एक्सपर्स सेल ने की है और ये इसमें जो है जो उत्तर प्रदेश से जो आरोपी पकड़ा गया है उसके ऊपर पहले भी कैंट पुलिस स्टेशन प्रयागराज में दो गुने दाखिल है और हंडिया पुलिस स्टेशन प्रयागराज उसमें भी एक गुना दाखिल है तो भी तपास जारी है इसमें और भी कुछ इन्होंने सप्लाई किया है इसके हिसाब से इन्वेस्टिगेशन चल रहा है